हेलो फ्रेंड्स, जियो ने लॉन्च कर दिया अपना न्यू फ़ोन जियो फ़ोन। आज करेंगे हम इसकी अनबॉक्सिंग, जानेंगे इसके रिव्यू और क्या क्या है इसमें फ़ीचर, और मैं बताऊंगा आपको इसके जियो प्लान्स और क्या है मेरे ओपिनियन इस फ़ोन के बारे में और क्या अपने प्राइस को करता है सेटिस्फाइड। मैं हूँ काश, आप देख रहे टेक पंजाबी। चलो शुरू करते हैं। Una cartica que yo guardo donde te escribí, que te sueñe que te quiero tanto, que hace rato está mi corazón latiendo por ti, latiendo por ti. हेलो फ्रेंड्स, ये है जियो फ़ोन का बॉक्स। हम करेंगे इसकी अनबॉक्सिंग। पहले देखते हैं इसके बॉक्स को। जियो डिजिटल लाइफ और ये सारा कुछ फ़ोन के बारे में पीछे स्पेसिफिकेशन लिखी है सारी। इसके बॉक्स को अब चेंज कर दिया है। पहले यहाँ बाजीराव जी की पिक्चर लगी हुई थी, जहाँ पर अब ऐप्स बने हैं। वो करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। ये इसकी सील है, इसे ऐसे निकालते हैं, यहाँ से फ़ोन खुलेगा। और ये है हमारा जियो फ़ोन। इसे रखते हैं अभी साइड में। देखते हैं बॉक्स कंटेंट्स। इसका EMI नंबर का स्टिकर है। यह फ़ोन का चार्जर है। LYF ट्रैवल चार्जर। और यह फ़ोन की बैटरी है। देखते हैं कितने mAh की है। 2000 mAh की बैटरी है इसकी। अब फ़ोन को करते हैं ऑन। इसके साथ जियो सिम पहले ही आती है, ये देखिए, पहले इसके साथ डली होती है। एक मेमोरी कार्ड, एक सिम डाल सकते हैं। ये ओनली 4G फ़ोन है, 3G और 2G सिम इसमें यूज़ नहीं होगी। ये ऑन हो गया है। जियो फ़ोन में 4GB अपनी इंटरनल स्टोरेज है और इसका 1.2 ड्यूल कोर प्रोसेसर। जियो डिजिटल लाइफ। ऑन होने में काफ़ी टाइम लगा रहा है। पहली बार ऑन होने में टाइम ही लगाता है। अब इसको एक्टिवेट। अब ये ऑन हो चुका है। इसमें जियो स्टोर है, कैमरा, म्यूज़िक, सेटिंग्स, वीडियोस, वॉइस असिस्टेंट। इसका बैक कैमरा है 2 मेगापिक्सल का। फ्रंट है 0.2 मेगापिक्सल VGA का। इसके साथ हम वीडियो कॉलिंग भी कर सकते हैं। और आपको इसका 153 का रिचार्ज होता है 1 मंथ के लिए, 28 दिन के लिए। 500 MB डेली मिलती है हमको। 153 रुपये में महीने का रिचार्ज होता है। एक इसमें बड़े वाला रिचार्ज भी होता है, पर ये रिचार्ज सबसे बढ़िया है। और ये ओनली 4G फ़ोन है। इसमें 2G और 3G सिम नहीं चलती, ओनली जियो। और इसमें इंटरनेट भी बहुत बढ़िया चलता है।
और ये था जियो फ़ोन की पूरी स्पेसिफिकेशन। सिर्फ इतना ही है जियो फ़ोन में। अगर आपका फ़ोन पसंद आए तो आप ज़रूर खरीद सकते हैं। ये फ़ोन उनके लिए बहुत अच्छा है जिन्होंने कभी इंटरनेट नहीं चलाया। कम बजट वाले लोगों के लिए भी ये 4G फ़ोन बहुत अच्छा है। ओके फ्रेंड्स, अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। थैंक यू फ्रेंड्स, बाय बाय।